स्वागत है आपका हमारे चैनल टेक्निकल क्लास। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि मोशन ट्रक गेम कैसे खेलें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा, जिससे कि हमारे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए मैं सबसे पहले MPL खोलता हूँ। देखिए MPL खुल रहा है। प्रोसेस में है अभी। तो इसमें मोशन ट्रक गेम यहाँ है। तो मेरे पास ज़्यादा टोकन्स नहीं, इसलिए मैं 5 टोकन लगा देता हूँ। चलिए मैंने 5 टोकन लगा दिए। अब प्रोसेस शुरू हो रहा है। देखिए तो ऐसे खेलते हैं। देखिए तो मैं आउट हो गया हूँ। तो मेरा 1324 स्कोर पूरा है। देखिए इस तरह ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर पूरा सकते हैं और जीत सकते हैं रोज़ कम से कम 1000-2000 रुपये। तो एक बार मैं और खेल कर दिखाता हूँ। तो इस तरह आप बना सकते हैं, इस तरह आप खेल सकते हैं और रोज़ जीत सकते हैं 100-200 1000 जितना मन उतना। तो मेरे 1 रुपया मिला है। अभी नहीं मिलेगा, 1 घंटा 58 मिनट के बाद मिल जाएगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा, जिससे कि हमारा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे।